अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आजकल मौसम ऐसा हो रहा है जिससे कि सब बीमार हो रहे हैं। नज़ला, ज़ुकाम, खांसी सबको हो रही है। उसके लिए मैं एक ऐसी रेमेडी लेके आई हूँ। ये बहुत अच्छी रेमेडी है, सब बनाएं और इस्तेमाल करें। जिसके लिए हमें चाहिए 8 अदद सब्ज़ इलायची, 3 से 4 सैकड़े दालचीनी के, 8 अदद लौंग, 2 टेबलस्पून हनी, अब मैं एक पुराना स्ट्रेनर लूंगी, उसमें इलायची और लौंग को डाल के अच्छी तरह से ऐसे करके जला लूंगी। अच्छी तरह से हमने इनको काला करना है, इलायची और लौंग को। सब्ज़ इलायची और लौंग अच्छी तरह से ये देखें जल गए हैं, और दालचीनी का भी मैंने पाउडर बना लिया है। सब्ज़ इलायची को भी आपने गरम गरम ही पीस लेना है। सब्ज़ इलायची और लौंग को भी आपने गरम गरम ही पीस लेना है। गरम गरम अच्छी तरह से पीसने जाएगा। ये देखिए आप, अच्छी तरह से ये एक पाउडर बन चुका है। अच्छी तरह से ये पाउडर बन चुका है। इसको मैं दालचीनी के साथ ही शामिल कर दूंगी। इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है। और इसको हमने शहद में मिक्स कर देना है। शहद में डाल के अच्छी तरह इसको भी हमने मिक्स करना है। अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। ये देखें, इस तरह आपने अच्छी तरह से इसको मिक्स करना है। अब इसको आपने इस्तेमाल कैसे करना है, जिनको नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, गला बंद है, उन सब ने इसको इस्तेमाल कैसे करना है। जो छोटे बच्चे हैं उनके लिए आपने करना है 1 टीस्पून। रात के वक्त सोते वक्त आपने यूज़ करवाना है बच्चों को, और ऊपर से कोई पानी नहीं लेना। और जो बड़े हैं वो 1 टेबलस्पून यूज़ करेंगे, और वो भी रात के वक्त इस्तेमाल करें, कोई पानी वगैरह यूज़ ना करें। इंशाल्लाह जल्दी आराम आ जाएगा। ये बहुत अच्छी रेमेडी है, आप इस्तेमाल करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। सब्सक्राइब माई चैनल and like my video. Allah Hafiz. Bye bye.